दोस्तों मैं ले रहे हो आज आना बच्चा रहा बात मात्र 988 रुपए के अंदर बहुत ही शानदार क्वालिटी की रिमोट कंट्रोल गाड़ी, जो कि देख सको पूरी बहुत ही हेवी क्वालिटी में बहुत ही बढ़िया डिजाइन में रहने वाली है। कलर ऑप्शन भी मिल जाने वाला था बच्चा के लिए, और आप पूरी रिमोट कंट्रोल चलने वाली है, मतलब कि रोबोटिक जान चलने वाली। अगर इन्हें की मैं ताने प्राइस तो बता दी हूँ, अगर ताने बाय करनी है और यहाँ की अलग अलग तरह का खिलौना भी बाय करना होता है बच्चा के लिए और सस्ती रेट में, तो विजिट करो हमारी वेबसाइट पे diodep.in।